योगीज, वेलकम टू माय चैनल बॉडी एंड सोल योगा बाय राशि। चलिए आज मैं आपसे शेयर करूंगी इस वीडियो में कपालभाति प्राणायाम। कपालभाति प्राणायाम जो यूनिवर्सल प्राणायाम है, ये इसके बेनिफिट्स इतने हैं कि इस वीडियो में भी कम पड़ जाएंगे। अनलिमिटेड बेनिफिट्स हैं इसके। सबसे पहले मैं आपसे शेयर करूंगी इसमें कि कब करना चाहिए, इसे कैसे करना चाहिए और क्या हमें इसमें स्पीड रखनी चाहिए हमें इस प्राणायाम में। आजकल की दिनचर्या में इतने ज़्यादा टॉक्सिन हमारी बॉडी के अंदर प्रवेश कर जाते हैं। अब आप ये सोच रहे हो कि टॉक्सिन जाते कैसे हैं हमारे, तो मैं आपको 4 मेथड बताऊंगी इसमें टॉक्सिन प्रवेश करने के। सबसे पहले है एक तो केमिकल्स जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में होते हैं। सेकेंड आपका होता है जो एयर पोल्यूशन में होता है। थर्ड आपका होता है वाटर पोल्यूशन में। एंड फोर्थ होता है जो स्किन पर कॉस्मेटिक्स हम अप्लाई करते हैं। अब योग में हम जानेंगे ये सब जो टॉक्सिन अंदर जाते हैं उनको क्लीन करने के रास्ते। बहुत सारी क्लीनिंग टेक्निक्स हैं, उसमें से एक टेक्निक का नाम है शतकर्मा कपालभाति, उसी का ही पार्ट। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ उसके कॉन्ट्रडिक्शन और उसके बेनिफिट, किस किस को नहीं करना चाहिए ये प्राणायाम। सबसे पहले जिसको रिसेंट हार्ट स्ट्रोक हुआ हो। सेकेंड जिसको स्लिप डिस्क की या आपकी हिप सर्जरी हुई हो। थर्ड जिसको हर्निया की शिकायत है आपको। और फोर्थ जो प्रेग्नेंट वुमेन, उनको ये प्राणायाम अवॉइड करना चाहिए। अब हम बात करते हैं इसके बेनिफिट्स के बारे में। कपालभाति करने से कौन कौन से बेनिफिट्स होंगे आप भी जानना चाहेंगे, तो उस चीज़ को आप अच्छी तरह फॉलो करेंगे और डेली आप जिसको साइनस की शिकायत रहती है, जिसको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम रहती है, इंटरनल सर्विस करता है ये वाला प्राणायाम हमारी अब मेमोरी पावर इंक्रीज करता है, क्योंकि फ्रेश ऑक्सीजन हमारी पूरी ब्रेन में जाती है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन पूरी पूरा बॉडी में रहता है हमारा। और हमारे बहुत सारे और भी बेनिफिट्स हैं इसमें। लंग्स की पूरी क्लीनिंग होती है, फ्रेश ऑक्सीजन मिलती है। अब मैं आपको डिस्कस करती हूँ इसमें 3 स्टेप्स होते हैं इस प्राणायाम को कैसे करना चाहिए। फर्स्ट आपका ध्यान पूरा नॉस्ट्रल पर होना चाहिए। सेकेंड आपका स्टमक पर होना चाहिए। थर्ड आपका सिटिंग पोस्चर कैसा है। नॉस्ट्रल पे हम कहेंगे कि हमें दोनों अपनी नॉस्ट्रल से सांस को छोड़नी है, आपका इस पे ध्यान होना चाहिए। सेकेंड आपका स्टमक पे ध्यान होना चाहिए, जैसे हम ब्रेथ को रिलीज कर रहे हैं स्टमक अंदर जाएगा। ब्रेथ को रिलीज करेंगे तो स्टमक आपका अंदर जाएगा। और थर्ड जो स्टेप है आपको जो ध्यान देने वाली बात है वो आपका सिटिंग पोस्चर। आपको जो है चेस्ट बेंड करके नहीं बैठना है, शोल्डर को स्लाउच करके नहीं बैठना है लाइक दिस। आपको एकदम स्पाइन स्ट्रेट रखनी है। हैंड आपके जो है ज्ञान मुद्रा में या वायु मुद्रा में, जिसमें भी आप कंफर्टेबल फील करें। इस पर आपको जो है स्ट्रेस लेके नहीं करना है, टेंशन लेके नहीं करना है। इस प्राणायाम को आराम से करना है और फोकस आपका इस पर बेली पर होना चाहिए। इस प्राणायाम में जब भी आप करेंगे आपकी क्वांटिटी पे ध्यान नहीं होना चाहिए, बेटर है आप क्वालिटी पे ध्यान रखें। कम करेंगे, अच्छा करेंगे तो आपको बेनिफिट ज़्यादा मिलेंगे इस प्राणायाम को करने से। और ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। कपालभाति इज़ वंडरफुल एंड फॉरमोस्ट और इम्पॉर्टेंट इफेक्टिव प्राणायाम है इन अमंग ऑल द प्राणायाम। जब आप डेली करेंगे, अराउंड आप 15 मिनट्स डेली इस प्राणायाम को देंगे तो आपको बेनिफिट बहुत मिलेगा। चलिए अब मैं आपसे बात करती हूँ इस प्राणायाम को कैसे करना चाहिए। देखिए आप किसी भी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ सकते हैं। मैं यहाँ पे पद्मासन में बैठ रही हूँ, जिसे हम लोटस पोजीशन कहते हैं। आपके दोनों हैंड्स आपके जो है चिन्ह मुद्रा या ज्ञान मुद्रा में, बैकबोन आपकी स्ट्रेट है। सबसे पहले हम लोग इसमें क्या करेंगे, इनहेल एक बार कर लेंगे, इनहेल डीप ब्रीदिंग कर लेंगे। इनहेल कर ली। अब हमें क्या करना है, एक्सेल करना है। स्टमक हमारा अंदर जाएगा लाइक दिस। सांस को छोड़ेंगे, स्टमक आपका अंदर जाएगा। सांस छोड़ेंगे, स्टमक आपका अंदर जाएगा लाइक दिस। और इसमें हम लोग क्या करते हैं, स्ट्रोक्स लगाएंगे। एटलीस्ट हम लोग साइकिल्स करेंगे, 3 सेट्स की साइकिल रखेंगे, जिसमें हम 30 करेंगे एक बार, फिर होल्ड करेंगे, फिर 30 राउंड्स करेंगे, फिर होल्ड करके फिर 30 राउंड्स करेंगे। इस तरह से आप कैन इंक्रीज योर स्पीड ऑल्सो। लेकिन स्पीड जो हमारी जो है वो मीडियम रहनी चाहिए, नॉट वेरी हाई नॉट वेरी लो। देखेंगे आप फिर से, ब्रेथ को बाहर करें, स्टमक आपका अंदर जाता है। आंखों को कोमल से बंद करेंगे, किसी भी तरह का स्ट्रेस नहीं है। लाइक दिस यू कैन इंक्रीज योर स्पीड ऑल्सो। आप अपने सेट्स बढ़ा सकते हैं धीरे धीरे करके। तो चलिए आज का सेशन पूरा होता है।
जब तक के लिए मैं आपसे नमस्ते कहना चाहती हूँ, विदा लेना चाहती हूँ। आई होप यू लाइक माई वीडियो, सो डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई वीडियो। अगली बार फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ में। जब तक के लिए नमस्ते।